युद्धान में भाग ले रहे हैं। इसका थीम है आत्मनिर्भर भारत। इसका विषय है भूकंप रोधी यंत्र। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है जो धरती की सतह के नीचे टेक्टोनिक प्लेटों की हलचल तथा इनमें होने वाली टकरावट की वजह से होती है। जब ये प्लेटें आपस में टकराती हैं तो इनके द्वारा उत्पन्न ऊर्जा धरती तक पहुंचती है, जिससे कंपन होता है और इसे ही हम भूकंप कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हाल ही में हिमाचल में जुलाई और अगस्त में मानसून के कारण अधिक तबाही हुई थी, जिसके कारण जो लोगों को जान माल का नुकसान हुआ था। भविष्य में इस तरह की प्राकृतिक आपदाओं से निपटने के लिए हमें विभिन्न प्रकार के तरीके अपनाने होंगे। भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है, इसे रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन कुछ विभिन्न तरीकों और उपायों से इसको कुछ हद तक कम किया जा सकता है। हमारा यह यंत्र आपको आपकी सुरक्षा के बारे में बताएगा। भूकंप के समय शांति बनाए रखें, भगदड़ ना करें, बच्चे व बूढ़ों की मदद करें, गैस व बिजली के उपकरणों को बंद करें, लिफ्ट का प्रयोग ना करें। जैसा कि आप जानते हैं कि भूकंप के समस्याओं से असर इमारतें गिर जाती हैं, सड़कें टूट जाती हैं और पुल भी टूट जाते हैं। पेड़ पौधों और जमीन के स्तर पर दरारें पड़ जाती हैं, लोगों को जानमाल का बहुत नुकसान सहना पड़ता है और कभी कभी सुनामी और अन्य आपदाएं उत्पन्न हो जाती है। भूकंप के बहुत से कारण हैं, जैसे कि टेक्टोनिक प्लेटों की गति, प्लेटों का आपस में टकराना, ज्वालामुखी का फटना तथा गहरा खनन अथवा परमाणु परीक्षण। हमारा ये उपकरण कार्य कैसे करता है? सबसे पहले इस उपकरण को बनाने के लिए हमें एक इंसुलेटर कॉपर वायर, एक कंडक्टर, कुछ वायर्स और बैटरी और एक बजर की जरूरत पड़ी। सबसे पहले, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है। जब यह आपदा घटित होती है तो हमारी धरती जो है वो कंपन करती है। जब यह उपकरण कंपित होगा तो हमारा ये जो वायर है, कॉपर वायर, ये कंडक्टर के साथ कनेक्ट होते हुए सीधा बजर के पास जाएगा, जिससे बजर अलार्म करेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसने अपना कार्य किया। तो यह हमारा उपकरण है जिससे हम लोगों को भूकंप के बारे में जानकारी दे सकते हैं तथा उनकी जान को बचा सकते हैं। हम आशा करते हैं कि हमारी यह जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। धन्यवाद।